गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और ये देखिए आ चुका है मेरा पियानो और हम लोग अब करने जा रहे हैं कैसियो का कीबोर्ड है। हाँ, अब इसकी हम लोग करेंगे अनबॉक्सिंग। कैसियो टोन CTS100 है ये हमें पड़ा है। इसकी वैसे तो कीमत 7,200 कुछ रुपए थी, लेकिन ये क्रेडिट कार्ड से हमें पड़ा है करीब 6,500 का। और ये देखते हैं, ये वैलेंटाइन डे में हम लोगों ने अपने आप को गिफ्ट दिया है, मैंने दिया है। देखना होंगी। ये रहा, अब इसकी ओपनिंग चालू हो रही है। चलो। हाँ, इसका रैप कहाँ से है? ये देखिए, बड़ा मजबूत पैक करके भेजा है। क्या प्रोडक्ट निकलता है इसके अंदर से। हाँ, छोड़ो उसे, छोड़ो। देखो कितना अच्छा है। हाँ, मस्त हटाऊंगा टेप। अब ये की हमने टेप से ओपनिंग। इसके बाद इसको खोला, ये लॉक, उसके बाद इसको निकाला। तुम भी कुछ बोलो। ये देखिए, ये हमारा निकला पियानो कैसियो। एक मिनट, रुको। इसको पकड़ो आप, ये पकड़ो। हाँ, कार्डबोर्ड पकड़ो। ये निकला, ये देखिए। और इसका सेट भी है, और इसका म्यूजिक सेट भी है। इसको अब हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। इसको इसके अंदर डाल दो। ये रहा। पापा ये इसका एडाप्टर है, चार्जर बोले तो कह सकते हो, या कनेक्टर बोल सकते हो। इसका कहाँ से ओपन है? ये खुलने जा रहा है। जादू का पिटारा, ये खुल गया। ये देखो, हटाओ बेटा इसे। हाँ, ये देखिए। देखिए, इसमें पन्नी लगी हुई। अभी इसमें ये सब पैक है। अभी चल नहीं सकता है। अभी चलेगा, ये अभी ऑफ है। ठीक है, ये रहा। ये हाय गाइस, फिर चलते हैं। अब ये रही अनबॉक्सिंग। अब इसको हम आपको बताएंगे किसी दिन चला के, फिर दिखाएंगे। बाय।